है टेक्नो का फ़ोन। तो देखने में बहुत ही शानदार फ़ोन है। आज इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। टेक्नो बोट 2023। इसके साथ में मिलता है एक तो फ़ोन के साथ में कवर, चार्जर और चार्जर केबल। फ़ोन देखने में बहुत ही सुंदर है। टेक्नो का बहुत ही शानदार फ़ोन जो मिलता है आपको बहुत ही कम प्राइस में। एकदम शानदार फ़ोन टेक्नो का। इसमें मिलता है आपको सी टाइप केबल मिल जाएगा, फिंगर मिल जाएगा, 2 कैमरे हैं, फ्लैश मिल जाएगा। बाकी बहुत बढ़िया शानदार फ़ोन।